चूल्हे पर अजवाइन की पत्ती पर विक्स लगाकर उसे गर्म करते हैं तो आप अपने जीवन में 7 करोड़ 70 लाख रुपए बचा सकते हैं। वो भी सिर्फ दवाओं और इलाज में लगने वाले खर्च से। एक अजवाइन की पत्तियां लें और उस पर अच्छे से विक्स लगाएं और चूल्हे को चालू करके इसे हल्का गर्म करें। जब यह अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसे अपने पैरों के तलवों के नीचे रखकर मोजे पहन लें और चैन से सो जाइए। इससे आपका पुराना से पुराना सर्दी, जुकाम और खांसी 1 मिनट में दूर हो जाता है। नींद गहरी और बेहतर होती है, तनाव और थकान कम हो जाती है। यह एक आजमाया हुआ घरेलू नुस्खा है जो 100% काम करता है। ऐसे ही और घरेलू नुस्खों के लिए हमें फॉलो करना न भूलें और इस जानकारी को अपने परिवार और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।